हुजूर फरमाते हैं कि मैंने जिसके सामने भी ईमान की दावत रखी उसने कुछ न कुछ तवक्कुफ जरूर किया, सिवाय अबू बकर की कि उसने एक लहजे का तवक्कुफ किए बगैर तस्दीक की। एंट्रोवर्ट्स, इनका मिजाज जब गौर व फिक्र करने वाले हैं, सोचने वाले हैं, नेकी की हिस्स बेदार है, आज खुद अपनी फितरत सलीमा और अक्ल सलीम की रोशनी में वहां पहुंच गए आसपास। लिहाजा दावत आई फौरन तस्दीक।